टॉपिक है वो है एसएससी सीजीएल टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कैसे करें। तो अगर आप चाहते हैं कम समय में एसएससी सीजीएल टाइपिंग की तैयारी करना, जैसा कि एग्ज़ाम का डेट आ चुका है और एग्ज़ाम आपका 18 जनवरी को होने जा रहा है, तो अभी से आपके पास बहुत ही कम समय है और इतने कम समय में आप एसएससी सीजीएल की तैयारी कैसे करें। तो सबसे पहले तो जानते हैं उसके डिटेल्स के बारे में। जैसा कि आपको एसएससी सीजीएल में पता होगा कि उसमें आपको 2000 कैरेक्टर दिया जाएगा टाइप करने के लिए, यानी कि अगर उसको वर्ड में लिया जाए तो 400 वर्ड आपको टाइप करना है, ठीक है। और जो टाइम दिया जाएगा तो टाइम आपको मिलेगा 15 मिनट। 15 मिनट में आपको 2000 कैरेक्टर टाइप कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए जो स्पीड है, अगर आप 15 मिनट लेते हैं 400 वर्ड टाइप करने के लिए, तो आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो लगभग 27 की होनी चाहिए। लेकिन आपको टाइपिंग क्वालिफाई करने के लिए, है ना, टाइपिंग क्वालिफाई करने के लिए जो आपकी स्पीड होनी चाहिए वो होनी चाहिए 32+, क्योंकि वहाँ जब आप एग्ज़ाम सेंटर में जाइएगा तो थोड़ा सा फोबिया होता है ना, घबराहट के कारण थोड़ा सा स्पीड जो है वो नीचे गिरता है, ठीक है। तो इसलिए आपको थोड़ा सा टाइपिंग स्पीड बढ़ा के रखना है। अगर आप 32+ कर लेते हैं तो सीजीएल टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करने से आपको कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ। अभी मेरे यहाँ टाइपिंग सेंटर में एसएससी सीजीएल टाइपिंग का प्रैक्टिस सेशन चल रहा है। अगर आप भी चाहते हैं मेरे सेंटर को ज्वाइन करना, तो मेरे सेंटर का एड्रेस है दास टाइपिंग सेंटर। एड्रेस है रामकृष्ण कॉलोनी, ईस्ट ऑफ बाजार समिति, आरके सुमन रोड, पटना 8,06,। मोबाइल नंबर है 9304549508। तो वीडियो पर बने रहिए, मैं आपको दिखाता हूँ अपने सेंटर में किस तरह से मैं अपने बच्चे को सीजीएल टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करा रहा हूँ। तो पूरा वीडियो देखिए और जरूरी इन्फॉर्मेशन है कि अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की खबर आप तक पहुंच सके। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो पे बने रहिए। और आप देखते हैं कि से यहाँ मेरे बच्चे टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको एसएससी सीजीएल जो है सॉफ्टवेयर पर किस तरह से करनी है, का प्रैक्टिस जो है। तो देख सकते हैं किस तरह से बच्चे टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं। और यहाँ आपको नॉर्मल बैच में ही टारगेट जैसा काम मिलेगा, तो टारगेट में ज्वाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ के नॉर्मल बैच में भी अगर आप ज्वाइन करते हैं तो मेरी गारंटी है कि आपको मैं सीजीएल टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करवा दूँगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही।